तो दोस्तों आज बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सा आटे का हलवा। तो सबसे पहले हमने आटे को अच्छे से भून लिया है कढ़ाई में। इसके बाद डालेंगे हम देसी घी डालकर इसे अच्छे से भूनेंगे लाल होने तक। तो यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिए है, इसे भी डाल देंगे। तो ड्राई फ्रूट लेने के बाद इसे अच्छे से भून लेंगे। तो चलिए पानी डालेंगे और जल्दी जल्दी हिलाएंगे ताकि कोई भी लम्स ना रहे इसके अंदर। मिक्स करना बहुत जरूरी है, जैसे जैसे ये पकता जाएगा कढ़ाई को छोड़ता जाएगा। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे चीनी। चीनी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है। तो जैसे जैसे हलवा पकता जाएगा घी रिलीज करता जाएगा। तो चलिए बनकर तैयार हो गया बहुत ही टेस्टी सा हलवा। तो ये रेसिपी एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा।